हाय गाइस, देखिए आज हम लोग का डिप्टी जो है पोकलेन आज नीचे डाउन में है। ये रियाद में काम चल रहा है। एक्सवेटर ब्लॉग को आप लोग सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कीजिए, सपोर्ट कीजिए मेरे चैनल को। व्यूअर से गुजारिश है। देख रहे हैं ये काम हम ट्रंच बहुत डाउन में है, 4.5 मीटर 5 मीटर है। चलिए नीचे चल के दिखलाते हैं पोकलेन का क्या स्थिति है, कहाँ पर पोजीशन है। डाउन में मशीन है, फाइनल चल रहा है इसका। डाउन जो फाइनल में है, चलिए आपको पास से दिखलाते हैं पोकलेन का व्यू। आप एक्सवेटर ऑपरेटर को ज़रूर सपोर्ट कीजिए। ये मेरा चैनल है, आप देख रहे हैं तो ज़रूर लाइक कीजिए। कहाँ से आप देख रहे हैं वीडियो कमेंट करके ज़रूर बतलाइए। मोटिवेट होता है इस तरह मेरा वीडियो कहाँ कहाँ चल रहा है, देख रहे हैं। अगला पोजीशन कहाँ पर पकड़ना है। देखिए व्यू कैसा लग रहा है। देखिए गाइस, मशीन चालू हो गया, काम डिप्टी स्टार्ट हो गया। मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कीजिए। कहाँ से आप वीडियो देख पाए कमेंट करके जरूर बताइए। शुक्रिया, धन्यवाद।